हेलो फ्रेंड, मैं मोहम्मद लादेन। आइए दिखाता हूँ बेसिन डाइवर्टर कैसे लगाया जाता है। तो सबसे पहले कवर को हम लोग को खोल लेना है। कवर खोलने के बाद दो पॉइंट दिखेगा। जैगवार का ये हम लोग का बेसिन डाइवर्टर है। तो इसको हम लोग अनबॉक्सिंग करते हैं। तो इसमें स्पॉट है, कवर है, फ्लैंज है, लेग है। तो हम लोग इसको सबसे पहले फ्लैंज को लगाते हैं। उसके बाद हम लोग एलेंकी को खोल के और स्पॉट का लेग को बाहर कर लेते हैं। टेफ्लॉन टेप से फुल टाइट कर लेना है एलेंकी द्वारा, क्योंकि स्लिप ना करे, एलेंकी से परफेक्ट टाइट होगा। उसके बाद हम लोग इसको प्लेट को बैठा लेते हैं। प्लेट बैठाने के बाद स्पॉट को भी लगा लेते हैं। स्पॉट को एलेंकी से फुल टाइट कर लेते हैं। स्पॉट के बाद हैंडल को भी हम लोग को फुल टाइट कर लेना है। और वॉश बेसिन का हम लोग वीडियो नहीं बनाए हैं, क्योंकि पहले वीडियो डाल चुके हैं। अगर पसंद आया हो तो लाइक करें।